हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आपको समीज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे कहते हैं खुशामदीद। तो दोस्तों, ये आप मंज़र देख सकते हैं जो कि बहुत ही ख़तरनाक मंज़र हैं। बारिशों का सिस्टम ये सिंध की तरफ तो नहीं आया, लेकिन जो बैरूनी मुल्क है वहाँ बहुत ही ख़तरनाक बारिशों का सिस्टम है वो जारी है। ये आप जो वीडियो देख रहे हैं ये तुर्की की वीडियो है। ये कल के लाइव मनाज़र हैं जो कि आप देख सकते हैं, गाड़ियाँ कैसे पानी में बह रही हैं और घरों में कैसे पानी गुज़रता जा रहा है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक बारिश वहाँ पड़ी है। मज़ीद अपडेट के लिए मेरे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए।